हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल स्वातिज रसोई। आज मैं आपको एक बहुत ही असरकारक और अच्छा काढ़ा बनाना बताऊंगी। यह हमारे शरीर के इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, जिससे हमें सर्दी, खांसी और जुकाम से बचने में मदद मिलती है। इस काढ़ा को दिन में 2 से 3 बार पीने पर तुरंत आराम मिलता है। दोस्तों, आपको मेरी यह काढ़ा की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड में इसे शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए रेड बटन को प्रेस कीजिए, उसके बाद बेल आइकॉन को दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली सभी वीडियो को आप सबसे पहले देख पाएंगे। इसके लिए हमें चाहिए 10 तुलसी पत्ते, 1 चम्मच चीनी या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच घी, 2 कप दूध, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 4 काली मिर्च, 3 लौंग, 1 इंच दालचीनी का टुकड़ा और 1 इलायची। 1 कटोरी में तुलसी पत्ती, अदरक और सारे मसाले डालकर और इसे कूट लेंगे। इसे कूट लिया है। एक बर्तन में 2 कप दूध डालेंगे और इसे उबलने देंगे। दूध में उबाल आ गई है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे। अब इसमें कुटे हुए मसाले डालेंगे। अब इसे लो फ्लेम पर 5 मिनट उबलने देंगे। अब इसमें डालेंगे हल्दी और चीनी। इसे 2 मिनट और उबालेंगे। देखिए इसका रंग कितना अच्छा आया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ढककर 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब इसे कप में छान लेंगे। इसे छान लिया है। अब आधा आधा चम्मच घी इसमें डालेंगे। इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा तैयार है। इसे गरम गरम ही पीना चाहिए। दिन में 2 से 3 बार इसका सेवन करने से सर्दी, खांसी, जुकाम ठीक हो जाता है। यह जोड़ों के दर्द में भी आराम दिलाता है। इसका सेवन बच्चों को भी करना चाहिए। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है। आप इस काढ़ा को ज़रूर बनाइए। आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देखते हैं तो मेरे फेसबुक पेज को लाइक कीजिए, इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कीजिए।